Vlog today is day 7 for my Ladakh. So today I'm going for my dream location, which is Um Ling La, which is the highest motorable road in the world. So there are two ways to go. One is the off track, one is the on track. Jo apna on track wala road hai, tarmac road hai, it is about 90 kilometers, aur jo apna off road road hai, that is about 70 kilometers, wherein 35 kilometer is off road. जो ऑफ रोड वाला ट्रैक है दैट इज़ बिट ईजी, और जो अपना टार्मेक वाला रोड है दैट इज़ वेरी जिग जैक काइंड ऑफ अ थिंग. तो यू नीड टू बी सो कॉशियस वाइल ड्राइविंग और राइडिंग. सो फॉर ऑब्वियस रीजन वी आर टेकिंग दी अपना ऑफ रोड वाला ट्रैक विच इज़ अबाउट 70 किलोमीटर्स. सो वी विल बी कवरिंग दी 70 किलोमीटर्स इन 3 to 4 hours, एंड वील ट्राई टू गो टू देमचक ऑल्सो, विच इज़ द लास्ट विलेज ऑफ इंडिया फॉर द चाइनीज बॉर्डर. Wherein half of the village is in India and half of the village is in China. So, yes, we are rolling in next 10 minutes. So, I'll catch you on the bike. Hope for the best. Everything will be fine because we are going to almost 20,000 feet above the sea level, which is one of the highest peak I've ever been. Finally, I hit the road. This is the rasta where we have to ride at least for 30 minutes. So not 30 minutes, 30 kilometers basically. And it is a damn shit road. My God. Isko road to nahi bol sakte. This is just the way to get on the direction. Aur sare bikers yahi se jaate hain. Sonam uncle ne bataya tha. Ab yahan pe ek water crossing aayegi. अब छोटी का हो या उससे बड़ी का हो, इट्स अ वाटर क्रॉसिंग ओनली. नाउ वी हैव टू चेक कि कहाँ से जा सकते हैं. गौरव टेक द इनिशिएटिव एंड ही गो फ्रॉम देयर. ही गो फ्रॉम दिस आई थिंक देन दैट. What is water crossing over here? हाँ सीधा भी निकल सकते हैं. Oh my God, जबरदस्त है water crossing. Let's see how GS will go. Momentum में ही निकलेगी ये. नहीं निकलना. My turn. Let's see. कहीं से भी रास्ता है, कुछ भी है. ये क्या, एक वहां से जा रहा है, एक वहां से जा रहा है, हो क्या रहा है. चलो इधर से चलते हैं. यहाँ से रोहन जा रहा है. जी इज गॉट कंफ्यूज. रास्ता तो ये वाला है. बाइक लहराएगी यहाँ पे. जगह से तो क्रॉस किया हमने, बट रास्ता बहुत खराब होने वाला है. दैट इज श्योर, 100% श्योर. अंकल ने बोला था पोल्स को फॉलो करते रहना, तो वहां पे पोल दिख रहा है. ये जो पोल को फॉलो करना ना, वो रहा वहां पे. राइट एंड लेफ्ट अनदर रोड. हाँ मेरे को वो वाला लग रहा है. वो वाला रोड लग रहा है मेरे को, क्योंकि 1, 2, 3 रोड हो रहे हैं और सबसे ज्यादा यूज्ड मेरे को ये लग रहा है. चलो लेफ्ट वाले से चलते हैं. वी आर तो राइडिंग ओवर द क्लिफ. आई थिंक वी हैव टू टेक अ राइट, देन देयर इज अ वे ओवर द लेफ्ट.
roads are in pretty bad condition. We don't call it road. These are not roads. These are the way to go. Khada. After 30 kilometers of off-road, finally we hit the tarmac road. Yahan se there is another 35-40 kilometers to hit Umlingla. So I think we will take another 1 hour 50 minutes at least to reach destination. From 15,000 feet, now we are at 17,000 feet. So ऑक्सीजन लेवल कम हो रहा है तो मुंह से भी सब सांस लेनी पड़ रही है. दैट्स अ चैलेंज फॉर कमिंग हियर. नाउ फ्रॉम हियर वी हैव टू गो 20,000 फीट. सो लेट्स सी, विल नॉट स्टॉप देयर एंड स्पेंड मच ऑफ अ टाइम. विल जस्ट गो क्लिक द पिक्चर्स एंड पुश बैक विद इन 5-10 मिनट्स. Because sitting at that point for so long would be risky. Because oxygen levels are very, very low at that place. One more blessing corner. 17,000 feet ka board piche. Now we are at Nurbula top, which is 17,328 feet. Good. Now we have 2,000 feet to go. अभी 2,000 feet और ऊपर जाएंगे. Then see. चलो, let's go. Plain सा दिखता है, but slowly, gradually, we are climbing. और block कर दिया है. तो we detour from the off road to catch that road. Oh. Nature at its best. So we are approaching to the highest cafe, which is 19024, world highest cafeteria. Let's stop at Kulsul. So yahan se Umlingla is about 30 kilometers. So we just stopped to have something. बस दो बज गए हैं, कुछ खाया भी नहीं है. वी हैव समथिंग क्विक लाइक मैगी और समथिंग, देन वी कंटिन्यू आवर जर्नी टुवर्ड्स Umlingla. तो सो फार सो गुड, अभी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है. बट वन थिंग इज, वन ऑफ अवर राइडर गेट नॉटी, नाराज होके वो चला गया. तो एनीवेज, वी विल कैच हिम अप एट Umlingla. कहाँ जाना है, बट ठीक है, लेट्स गो, लेट्स राइड. और क्या बोल सकते, इट्स व्यू अमेजिंग. I'm still 5 kilometers behind the peak. Still, finally reach world highest motorable road in the world. Ah, ha ha ha! Awesome, stronger, yeah! Finally hit the world most highest motorable road. That's the 19024 feet. That's awesome. Taking a U-turn from the world highest motorable road. अरे फोटो लगाना था, भूल गया. So instead of going to that off-road wala road, we have taken the Fotila wala rasta. Distance is almost same, 5-10 km taksa padta hai wala rasta. That's the only, and the big difference is ki wahan pe off-roading hai aur yahan pe high pass hai. We have to cross a pass which is 18,000 feet. Abhi 19,000 se hum log aaye hain Umlingla se, and there is a pass, I just forgot his name. Pahunch ke fir batata hu main aapko. And that is at 18,000 feet, 17,800 something.
तो रोड बहुत ज़्यादा zigzag है. वी हैड लॉट ऑफ हेयर पिन बैंड्स, सो वी हैड टू राइड वेरी कॉशियसली. अभी तो कुछ नहीं है फुटिला तक, फुटिला इज अबाउट 2 किलोमीटर फ्रॉम हियर. वन सी क्रॉस फुटिला, उसके बाद वी हैव अ वेरी स्ट्रॉन्ग हेयर पिन बैंड. लेट्स जस्ट मी तुरंत देयर इज अ डेड एंड एंड देन यू हैव टू टेक अ टर्न इमीडिएटली. लेट्स सी हाउ सून वी कैन मेक इट एंड रीच दैट वर डेस्टिनेशन. मौसम बड़ा ख़राब हो रहा है, बादल वादल हो गए हैं, ठंड भी बढ़ती जा रही है और जो विंड स्पीड है दैट इज़ एट इट्स पीक. हल्की सी स्लो भी करते हैं बाइक 30-40 पे तो ऐसा लगता है उड़ा देगी. अभी तक ऐसे कम से कम 25 हेयर बैंड आ चुके हैं, हेयर पिन बैंड. इतने ज़बरदस्त हेयर पिन बैंड है ना कि पहले गियर में ही बाइक चढ़ती है, दूसरे गियर में भी बाइकिंग चढ़ती है, फिर आगे तो रोड जाएगा हेयर पिन बैंड जाएगा. तो zigzag करके 25 हेयर पिन बैंड तक तो क्रॉस कर चुका हूँ मैं. माय गॉड, फुटिला वाला रास्ता भी अपने आप में एक अलग चैलेंज है. चलो कोई नहीं, सो फार वी हैव कवर्ड 60 किलोमीटर, अराउंड 35 किलोमीटर और जाना है तो हो जाएगा. ये भी कट पिरामिड्स ऑफ हनले. इट वॉज अ गुड राइड. जाते समय ऑफ रोड से गए थे, आते समय ऑन रोड से आए हैं, बहुत सारे हेयर पिन बैंड थे तो सो फार सो गुड. इट्स अ गुड राइड, टाइम से पहुंच गए हैं. आई एम टारगेटिंग 6 और 5:15 बजे पहुंच गए हैं. तो I prefer going by this road only instead of going from the off-roading. ये रोड ज़्यादा बेटर है.